कुछ गज़लों और भाई राव नासिर जो हमारे अहद के बड़े मानूस शायर हैं, नस्ल नौ के बड़े मानूस शायर हुए। अभी कुछ दिनों से वो फेसबुक से व्हाट्सएप से गायब हैं, तो सोचा ये कि उनकी जो बेमिसाल गज़लें हैं वो आप लोगों तक आनी चाहिए। तो इंतखाब के रूप में मैं आज राव नासिर भाई को भी पढ़ूँगा। आवाज़ क्लियर आ रही है तो बता दें मुझे। और लोग जुड़ते जा रहे हैं। स्वर्णा जी बहुत शुक्रिया। पंकज बोंडे जी बहुत शुक्रिया। तो आज प्रकाश शर्मा जी आ गए हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और ये कोरोना के दौर में आज हम सब अपने अपने घरों में कैद हैं, और वो साहित्य ही है जिसने हमें आपस में जोड़ के रखा हुआ है, और कहीं ना कहीं इसकी ज़रूरत भी है। और मैं राकेश राज भाई की काविशों को सलाम करता हूँ कि इस पेज पर बहुत सारे बड़े बड़े शायरों को सुना गया, और बड़े हमारे पाकिस्तान से भी बहुत अच्छे अच्छे शायरों को वो अपनी काविशों से लेकर आए, और उन्होंने बहुत अच्छा एक माहौल बना के रखा हुआ है। मैं उनकी इस कोशिश को सलाम करता हूँ कि अलग अलग जॉनर के शायर हों, चाहे संगीत से जुड़े लोग हों, कविताओं से जुड़े लोग हैं, और उन सबको इस पेज पर लाकर राकेश भाई ने जो अपनी सलाहियतों का सबूत दिया है वो काबिल कद्र है, और मैं इसके लिए उनको बधाई देता हूँ। तो और लोग जुड़ जाए तो जिससे मैं फिर शुरू करूँ। बहुत शुक्रिया प्रकाश जी। तो जैसा कि आज मैं बात कर रहा हूँ राव नासिर की। राव नासिर बहुत अच्छे शायर हैं, और उनकी तबीयत कुछ ऐसी है कि वो अपने आप को जाहिर नहीं करते। बहुत अलग तरह के इंसान, लेकिन बहुत ही सच्चे दिल के मालिक, और बहुत अच्छी फ़िक्र के शायर। मैं जब भी उनसे बात करता हूँ तो बहुत मज़ा आता है उनसे बात करके, और उनकी इजाज़त भी मैंने ली कि उनको मैं इंतखाब के रूप में पढ़ूँ। सावन भाई आ गए हैं, बहुत शुक्रिया मेरे भाई। और तो अभी कुछ और लोग जुड़ जाएं तो फिर बात शुरू होती है। तो राव नासिर बहुत समय तक मुंबई में थे, वहाँ उनका कुछ काम चलता था। उसके बाद अभी कुछ दिनों से वो अपने गांव में हैं, और फेसबुक से बहुत दूर है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनकी गज़लों को
लोगों तक आना चाहिए। तो ऐसे में कुछ 8-10 गज़लें मेरे पास इंतखाब के रूप में मैंने कुछ सोचा है कि उनको पढ़ूं। तो बात शुरू करते हैं राव नासिर की कुछ गज़लों के साथ इंतखाब। और उससे पहले मुझे अहमद मुश्ताक का एक शेर याद आता है कि नए दीवानों को देखें तो खुशी होती है। हम सब लोग नए हैं, मैं भी उसी फहरिस्त का हिस्सा हूँ। नए दीवानों को देखें तो खुशी होती है, हम भी ऐसे ही थे जब आए थे वीराने में। तो उस फहरिस्त में मैं राव नासिर का नाम अग्रणी रूप में रखता हूँ। सावन भाई भी सुन रहे हैं और उनने वो तो कमाल है। वो भी स्टेज पर आए थे, बहुत अच्छा। हमेशा की तरह मेरा बहुत ज़्यादा ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है लाइव आने का, लेकिन राकेश भाई की मोहब्बत, काविशों को सलाम और मतलब अर्ज़ करता हूँ। राव नासिर की कुछ गज़लों से बात शुरू होती है कि तन्हाइयों की गोद में पलकर बड़ा हुआ। शेर सुनिए सावन भाई, मतलब सुना है कि तन्हाइयों की गोद में पलकर बड़ा हुआ, बचपन से अपने आप संभल कर बड़ा हुआ। महेंद्र पवार आ गए हैं, बहुत शुक्रिया भाई। रमेश शर्मा जी आ गए हैं, भैया बहुत शुक्रिया। कि तन्हाइयों की गोद में पलकर बड़ा हुआ, बचपन से अपने आप संभल कर बड़ा हुआ, गैरों को अपना मान के जीता रहा हूँ मैं। शेर सुनिए रमेश भैया। गैरों को अपना मान के जीता रहा हूँ मैं, गैरों को अपना मान के जीता रहा हूँ मैं, इस राह पुल सरात पे चल कर बड़ा हुआ। गैरों को अपना मान के जीता रहा हूँ मैं, इस राह पुल सरात में पल चल कर बड़ा हुआ। मैंने कभी भी रात से शिकवा नहीं किया। शेर बतौर ख़ास के मैंने कभी भी रात से शिकवा नहीं किया, हर शब किसी चराग सा जल कर बड़ा हुआ। मैंने कभी भी रात का शिकवा नहीं किया, हर शब किसी चराग सा जल कर बड़ा हुआ। और शेर के पत्थर से कोई वास्ता मतलब न था मगर, पत्थर से कोई वास्ता मतलब न था मगर, हर आईने की आँख में खल कर बड़ा हुआ। पत्थर से कोई वास्ता मतलब न था मगर, हर आईने की आँख में खल कर बड़ा हुआ। और शेर के मखमल की चादरों का मुझे क्या पता कि मैं, मखमल की चादरों का मुझे क्या पता कि मैं, कांटों के बिस्तरों को मसल कर बड़ा हुआ। राकेश भाई शेर सुनिए कि मखमल की चादरों का मुझे क्या पता कि मैं, कांटों के बिस्तरों को मसल कर बड़ा हुआ। तन्हाइयों की गोद में पल कर बड़ा हुआ, बचपन से अपने आप संभल कर बड़ा हुआ। गैरों को अपना मान के जीता रहा हूँ मैं, इस राह पुल सरात पे चल कर बड़ा हुआ। बहुत शुक्रिया महेंद्र भाई। अगली गज़ल जो है वो बड़ी कमाल गज़ल है, मुझे बड़ी पसंद है राव नासिर की। और देखिए अपने नाम का इस्तेमाल किस तरह किया गया है कि मतलब सुने सावन भाई, महेंद्र भाई, राकेश भाई शेर सुनिए कि मतलब इस तरह है कि जो घाव तुमने दिया था वो घाव जिंदा है। इस काफ़िए की दाद चाहूँगा कि जो घाव तुमने दिया था वो घाव जिंदा है, अभी हंसो न मेरी जान राहो जिंदा है। जो घाव तुमने दिया था वो घाव जिंदा है, अभी हंसो न मेरी जान राहो जिंदा है। और तुम्हारी
दिल से वही खेलने की आदत है, तुम्हारी दिल से वही खेलने की आदत है। हमारा अपना वही रख रखाव जिंदा है, हमारा अपना वही रख रखाव जिंदा है। हमारा अपना वही रख रखाव जिंदा है, तुम्हारी दिल से वही खेलने की आदत है। हमारा अपना वही रख रखाव जिंदा है। और अभी न सोच मेरी हार तेरी जीत हुई, अभी न सोच मेरी हार तेरी जीत हुई, अभी तो खेल में अंतिम पड़ाव जिंदा है। बहुत शुक्रिया प्रकाश शर्मा जी। तुम्हारी दिल से वही खेलने की आदत है, हमारा अपना वही रख रखाव जिंदा है। और अभी न सोच मेरी हार तेरी जीत हुई, अभी तो खेल का अंतिम पड़ाव जिंदा है। और डरे डरे हुए सहमे हुए अंधेरे हैं, डरे डरे हुए सहमे हुए अंधेरे हैं। चिराग बुझ तो रहा है, दबाव जिंदा है। डरे डरे हुए सहमे हुए अंधेरे हैं, डरे डरे हुए सहमे हुए अंधेरे हैं। चिराग बुझ तो रहा है, दबाव जिंदा है। हमें यकीन है नासिर नहीं भटक सकते। मक्ता सुने कि हमें यकीन है नासिर नहीं भटक सकते, अभी गज़ल से हमारा लगाव ज़िंदा है। हमें यकीन है नासिर नहीं भटक सकते, अभी गज़ल से हमारा लगाव ज़िंदा है। अभी हंसो न मेरी जान राव ज़िंदा है, जो घाव तुमने दिया था वो घाव ज़िंदा है। अभी हंसो न मेरी जान राव ज़िंदा है। बहुत शुक्रिया। और कुछ और गज़लें मैं सुनाता हूँ आपको। राव नासिर की एक बड़ी अलग रदीफ़ से उनका कलाम सुने कि एक दो रात में शोहरत नहीं मिलती पगले। राकेश भाई शेर सुनिए, महेंद्र भाई शेर सुनिए। एक दो रात में शोहरत नहीं मिलती पगले, इतने सस्ते में ये दौलत नहीं मिलती पगले। सावन भाई बहुत शुक्रिया। एक दो रात में शोहरत नहीं मिलती पगले। मैगी जी आ गई हैं, बहुत शुक्रिया। एक दो रात में शोहरत नहीं मिलती पगले, इतने सस्ते में ये दौलत नहीं मिलती पगले। हो अगर खौफ खुदा का काम बना देता है, हो अगर खौफ खुदा काम बना देता है, हो अगर खौफ खुदा काम बना देता है, सिर्फ मिसवाक से जन्नत नहीं मिलती पगले। बहुत शुक्रिया। हो अगर खौफ खुदा का हो अगर खौफ खुदा काम बना देता है, सिर्फ मिसवाक से जन्नत नहीं मिलती पगले, सिर्फ मिसवाक से जन्नत नहीं मिलती पगले। मैं जो खुद चल के तेरी ज़ात तलक आया हूँ। शेर सुनिए राज भाई कि मैं जो खुद चल के तेरी ज़ात तलक आया हूँ, वरना यूँ है कि मोहब्बत नहीं मिलती पगले। वो जो खुद चल के तेरी ज़ात तलक आया हूँ, वरना यूँ है कि मोहब्बत नहीं मिलती पगले। हमको ज़िद थी कि यही रास्ता चलना है हमें। शेर सुनिए, चुप रहो। हमको ज़िद थी कि यही रास्ता चलना है हमें, वरना हर मोड़ पे आफत नहीं मिलती पगले। हमको ज़िद थी कि यही रास्ता चलना है हमें, वरना हर मोड़ पे आफत नहीं मिलती पगले, वरना हर मोड़ पे आफत नहीं मिलती पगले। और शेर बतौर ख़ास के सर पटकने से तो बस खून बहा करता है, सर पटकने से तो बस खून बहा करता है। अरे वाह शादाब भाई, राव नासिर को बहुत करीब से जानते हैं।
शादाब भाई आ गए हैं, बहुत शुक्रिया मेरे भाई। कि सर पटकने से तो बस खून बहा करता है, सर पटकने से तो इज्जत नहीं मिलती पगले, सर पटकने से तो इज्जत नहीं मिलती पगले। हमको जिद थी कि यही रास्ता चलना है हमें, वरना हर मोड़ पे आफत नहीं मिलती पगले। एक दो रात में शोहरत नहीं मिलती पगले, इतने सस्ते में ये दौलत नहीं मिलती पगले, इतने सस्ते में ये दौलत नहीं मिलती पगले। बहुत शुक्रिया राकेश भाई, शादाब भाई, बहुत शुक्रिया। और एक और गज़ल उनकी मेरे हाथ में है कि बड़ी मकबूल हुई ये गज़ल, मुझे बड़ी पसंद है कि एक खूबी कमी के जैसी है, एक खूबी कमी के जैसी है, आँख सूखी नदी के जैसी है, एक खूबी कमी के जैसी है, एक खूबी कमी के जैसी है, आँख सूखी नदी के जैसी है, उसको गम है तो मैं भी रोता हूँ। शेर सुनिए, आप सब लोग सुख नवाज लोग हैं, दीपक भाई देख रहे हैं, दीपक भाई स्वागत है आपका। कि एक खूबी कमी के जैसी है, आँख सूखी नदी के जैसी है, और उसको गम है तो मैं भी रोता हूँ, उसको गम है तो मैं भी रोता हूँ, दुश्मनी दोस्ती के जैसी है। दीपक भाई आ गए हैं, खादा भाई कैसे हैं आप। एक खूबी कमी के जैसी है, आँख सूखी नदी के जैसी है, उसको गम है तो मैं भी रोता हूँ, दुश्मनी दोस्ती के सिफात। याद की धूप है मगर ये भी, याद की धूप है मगर ये भी, चांद की चांदनी के जैसी है। मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में। शेर सुनिए भाई, दीपक भाई, राकेश भाई और दीगर दोस्त, शेर सुनिए जो लोग देख रहे हैं। मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में, मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में, तू तो बिल्कुल उसी के जैसी है। बहुत शुक्रिया मैगी जी, बहुत शुक्रिया। कि मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में, तू तो बिल्कुल उसी के जैसी है। याद की धूप है मगर ये भी, याद की धूप है मगर ये भी, चांद की चांदनी के जैसी है। और बेसबब है गमे हयात का गम, बेसबब है गमे हयात का गम, बेसबब है गमे हयात का गम, मौत भी ज़िंदगी के जैसी है। बहुत शुक्रिया दीपक भाई, बहुत शुक्रिया। उसको गम है तो मैं भी रोता हूँ, दुश्मनी दोस्ती के जैसी है। बेसबब है गमे हयात का गम, मौत भी ज़िंदगी के जैसी है। ये कोई शायरी नहीं नासिर, शेर सुनिए कि ये कोई शायरी नहीं नासिर, ये कोई शायरी नहीं नासिर, हाँ मगर शायरी के जैसी है। जी डॉली पटेल जी, बहुत शुक्रिया। तू तो बिल्कुल उसी की जैसी है, ये कोई शायरी नहीं नासिर, हाँ मगर शायरी के जैसी है। मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में, मैं जिसे सोचता हूँ खलवत में, तू तो बिल्कुल उसी के जैसी है, तू तो बिल्कुल उसी के जैसी है। एक खूबी कमी के जैसी है, आँख सूखी नदी के जैसी है। एक और गज़ल पढ़ता हूँ कि जब चरागों पे, मतलब सुने राकेश भाई, दीपक भाई,
जब चरागों पे हवाओं के सितम टूट गए, जब चरागों पे हवाओं के सितम टूट गए, शब को खुर्शीद पे जितने थे भरम टूट गए। जब चरागों पे हवाओं के सितम टूट गए, शब को खुर्शीद पे जितने थे भरम टूट गए, और हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको। मैगी जी शेर सुनिए, राकेश भाई शेर सुनिए, दीपक भाई अगर हैं तो शेर सुनिए कि हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, इस कदर जोर से पटका कि हम टूट गए। हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, इस कदर जोर से पटका कि हम टूट गए, हम टूट गए। इस कदर जोर से पटका कि हम टूट गए। और आज इस दिल में दबे पाँव तेरी याद आई, आज इस दिल में दबे पाँव तेरी याद आई, सांस लेते हुए कितने ही कदम टूट गए। बहुत शुक्रिया प्रकाश भाई, प्रकाश शर्मा जी बहुत शुक्रिया, स्वर्णा जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया राकेश भाई बहुत शुक्रिया। क्या मतलब हुआ है, बहुत शुक्रिया। जब चरागों पे हवाओं के सितम टूट गए, शब को खुर्शीद पे जितने थे भरम टूट गए, हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, इस कदर जोर से पटका हम टूट गए। आज इस दिल में दबे पाँव तेरी याद आई, सांस लेते हुए कितने ही कदम टूट गए। बहुत शुक्रिया। दिल कुशादा किया जान लड़ा दी हमने। शेर सुनिए भाई कि दिल कुशादा किया, और दुआएं दीजिए राव नासिर को। क्या कमाल गज़ल कही है कि दिल कुशादा भी किया जान लड़ा दी, लेकिन दिल कुशादा भी किया जान लड़ा दी, लेकिन टूट जाने थे मोहब्बत के करम टूट गए। दिल कुशादा भी किया जान लड़ा दी, लेकिन टूट जाने थे मोहब्बत के करम टूट गए। बहुत शुक्रिया। हमने दुनिया की अदालत में यही देखा है, हमने दुनिया की अदालत में यही देखा है, इश्क पर बात जब आई तो कलम टूट गए। हमने दुनिया की अदालत में यही देखा है, इश्क पर जब आई, इश्क पर बात जब आई तो कलम टूट गए। जर्द मिट्टी के हवाले से वो तस्वीर बनी, जर्द मिट्टी के हवाले से वो तस्वीर बनी, जिसको देखा तो पत्थर के सनम टूट गए, जिसको देखा है तो पत्थर के सनम टूट गए। बहुत शुक्रिया। हमने दुनिया की अदालत में यही देखा है, इश्क पर बात जब आई तो कलम टूट गए, और अब तो हर समत बिखरने का मज़ा टूट गया। शेर सुनिए भाई कि अब तो हर समत बिखरने का मज़ा टूट गया, अब तो हर समत बिखरने का मज़ा टूट गया, अब तो आवाज़ की शाखों के भी दम टूट गए, अब तो हर समत बिखरने का मज़ा टूट गया, अब तो आवाज़ की शाखों के भी दम टूट गए, अब तो आवाज़ की शाखों के भी दम टूट गए। इस कदर ज़ोर से पटका कि हम टूट गए। हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, हमको रखने का सलीका भी नहीं था उसको, इस कदर ज़ोर से पटका कि हम टूट गए। जब शब को खुर्शीद पे जितने थे भरम टूट गए, जब चरागों पे हवाओं के सितम टूट गए, शब को खुर्शीद पे जितने थे भरम टूट गए। और एक गज़ल, उसके बाद एक छोटी सी नज़्म, उसके बाद फिर मैं कुछ अपनी गज़लें भी पेश करूँगा कि मतलब इस तरह है। राव नासिर को दुआएं दीजिए कि अदब में इस तरह के अशार उन्होंने कहे अभी तक, और बहुत अच्छे अच्छे अशार और भी मिलेंगे उनसे कि ख्वाब दर ख्वाब सजाते हुए थक जाता हूँ,
राकेश भाई शेर सुनिए, मैगी जी शेर सुनिए। ख्वाब दर ख्वाब सजाते हुए थक जाता हूँ, मैं हकीकत को सुनाते हुए थक जाता हूँ। ख्वाब दर ख्वाब सजाते हुए थक जाता हूँ, मैं हकीकत को सुनाते हुए थक जाता हूँ। सच तो ये है कि मुझे नींद नहीं आती है, सच तो ये है कि मुझे नींद नहीं आती है, और मैं ख़ुद को सुलाते हुए थक जाता हूँ। जी भाई बहुत शुक्रिया, बेहद कमाल है, वाकई में कमाल है राव नासिर। ख्वाब दर ख्वाब सजाते हुए थक जाता हूँ, मैं हकीकत को सुनाते हुए थक जाता हूँ। सच तो ये है कि मुझे नींद नहीं आती है, और मैं ख़ुद को सुलाते हुए थक जाता हूँ। दर्द आँखों से टपकते हुए अश्कों में निहा। मिसरा सुनिए, शेर तो बाद में आएगा, पहले मिसरा सुनिए कि दर्द आँखों से टपकते हुए अश्कों में निहा, इस कदर है कि छुपाते हुए थक जाता हूँ। जी, दर्द आँखों से टपकते हुए अश्कों में निहा, और ख़ुद इस कदर है कि छुपाते हुए थक जाता हूँ। सच तो ये है कि मुझे नींद नहीं आती है, और मैं ख़ुद को सुलाते हुए थक जाता हूँ। रक़्स करते हैं मुंडेरों पे वो दिन रात मेरी, रक़्स करते हैं मुंडेरों पे वो दिन रात मेरी, रक़्स करते हैं मुंडेरों पे वो दिन रात मेरी, जिन परिंदों को उड़ाते हुए थक जाता हूँ। रक़्स करते हैं मुंडेरों पे वो दिन रात मेरी, जिन परिंदों को उड़ाते हुए थक जाता हूँ। और शेर के जिस्म से जान का बेजान सा रिश्ता है कोई, जिस्म से जान का बेजान सा रिश्ता है कोई, इस ताल्लुक़ को निभाते हुए थक जाता हूँ। इस ताल्लुक़ को निभाते हुए जिस्म से जान का बेजान सा रिश्ता है कोई, इस ताल्लुक़ को निभाते हुए थक जाता हूँ। इस ताल्लुक़ को निभाते हुए थक जाता हूँ। ख्वाब दर ख्वाब सजाते हुए थक जाता हूँ, मैं हकीकत को सुनाते हुए थक जाता हूँ। सच तो ये है कि मुझे नींद नहीं आती है, और मैं ख़ुद को सुलाते हुए थक जाता हूँ, और मैं ख़ुद को सुलाते हुए थक जाता हूँ। दर्द आँखों से टपकते हुए अश्कों में निहा, इस कदर है कि छुपाते हुए थक जाता हूँ। बहुत शुक्रिया। और पगले हो गई, संभल कर बड़ा हुआ हो गई, जिंदा है हो गई। बहुत शुक्रिया मैगी जी, बहुत शुक्रिया। अब एक छोटी सी नज़्म उनकी है मेरे पास, जो मेरे ख्याल में उनको बहुत अज़ीज़ है, तो जब उनको अज़ीज़ है तो मुझे भी अज़ीज़ है, और मैं उनका इंतखाब मैं आपको सुनाता हूँ। नज़्म है कि तुम्हारे जिस्म की खुशबू, तुम्हारे जिस्म की खुशबू, तुम्हारे लम्स का जादू, मेरे एहसास की चादर, तुम्हारी याद का तकिया। तुम्हारे जिस्म की खुशबू, तुम्हारे लम्स का जादू, मेरे एहसास की चादर, तुम्हारी याद का तकिया। मैं जब भी लेके सोता हूँ, मैं जब भी लेके सोता हूँ, भले खामोश होता हूँ, मुझे एहसास होता है अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ। तुम्हारे जिस्म की खुशबू, तुम्हारे लम्स का जादू, मेरे एहसास की चादर, तुम्हारी याद का तकिया। मैं जब भी लेके सोता हूँ, भले खामोश होता हूँ, मुझे एहसास होता है अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ। तुम्हारा ख्वाब में आना, तुम्हारा ख्वाब में आना, मेरा मदहोश हो जाना, जबी को चूमना झुककर, जबी को चूमना झुककर, नज़र से और खो जाना। ये सब एहसास धुंधला है, ये सब एहसास है धुंधला, मगर जब लेके सोता हूँ मुझे एहसास होता है अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ, अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ। गज़ल का नाम लिखने पर, गज़ल का नाम लिखने पर तुम्हारा नाम लिख देना,
गज़ल का नाम लिखने पर तुम्हारा नाम लिख देना, नई ताबीर की लत में पुराना ख्वाब लिख देना। गज़ल का नाम लिखने पर तुम्हारा नाम लिख देना, नई ताबीर की लत में पुराना ख्वाब लिख देना। मैं जब ये करके सोता हूँ, भले खामोश होता हूँ, मुझे एहसास होता है अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ, अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ, अभी तक मैं भी ज़िंदा हूँ। बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे बीच राव नासिर इंतखाब के रूप में। जो मुझे लगा कि ये अच्छी गज़लें मेरे पास और भी थी, लेकिन मुझे चूँकि इंतखाब पढ़ना था तो मैंने बहुत शुक्रिया श्रद्धा जी, बहुत शुक्रिया डॉली जी, राकेश भाई बहुत शुक्रिया, मैगी असनानी बहुत शुक्रिया।